हाय फ्रेंड, आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। गाड़ी आज हमारे पास होंडा सिविक पेट्रोल इंजन है। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी में पिकअप ड्रॉप हो रहा है और चलते चलते बंद पड़ जाती है स्पीड ब्रेकर पे, और अपना चेक इंजन लाइट भी आ रहा है साथ में, और गाड़ी पूरा वाइब्रेट हो रहा है। एसी लगाएंगे तो एसी में बंद ही पड़ जाती है। और सेकंड जो है कि गाड़ी पूरी वाइब्रेट हो रही है। यहाँ पे देख सकते हो वाइब्रेशन, हाथ देख सकते हो मेरा, कितना ज़्यादा वाइब्रेशन है, पूरा गाड़ी हिल रहा है। और चेक इंजन लाइट भी आ रहा है साथ में, तो भी चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर सकते हैं। देख सकते हो पैर मेरा पूरा हिल रहा है, हाथ देख सकते हो आप लोग। तो एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर लेता हूँ मैं, चेक लाइट क्यों आ रही है और क्या इशू है। होंडा सिलेक्ट करेंगे, गाड़ी को बंद कर देता हूँ, इग्निशन ऑन रखता हूँ मैं। 16 पिन में जाएंगे, जनरल में जाएंगे और वे प्रोसेसिंग में थोड़ा ऑटोमेटिक विन नंबर वगैरह ले लेगा वो, ये देख सकते हैं यहाँ पे पूरा ले लिया है। ओके कर देता हूँ। PGM FI डीजल में चेक करेंगे। यहाँ पे ओके करता हूँ, रेट फॉरवर्ड करेंगे। तो यहाँ पे नंबर 1 सिलेंडर इग्निशन कोयल सर्किट माल फंक्शन, नंबर 2 एयर फ्यूल रेडियो, ये तो बहुत सारे फॉल्ट कोड है, क्लियर कर देता हूँ एक बार। यहाँ पे मैंने क्लियर किया, वापस से रीड करते हैं, तो कोई फॉल्ट कोड नहीं है। एक बार गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ वापस से। गाड़ी को स्टार्ट किया मैंने, वापस से चेक लाइट आ गई, आप लोग देख सकते हो। एग्जिट करके वापस रीड करेंगे तो नंबर 2 सिलेंडर इग्निशन कॉइल सर्किट का फॉल्ट कोड आ रहा है, जो हमारा हिल रहा है। और जो फॉल्ट कोड है एयर फ्यूल रेडियो, ये हमारा जो एयर मास सेंसर है, सॉरी O2 सेंसर है, ऑक्सीजन सेंसर, उसका फॉल्ट कोड है। लेकिन जो हमारा मेन प्रॉब्लम है वो हमारा है चेक इंजन लाइट का, और वाइब्रेशन हो रहा है, फुली वाइब्रेशन हो रहा है गाड़ी में। CNG भी एक्सेप्टिंग, एयर फ्यूल रेडियो का, उसकी वजह से भी फॉल्ट कोड आता है। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है ये वाइब्रेशन और पिकअप ड्रॉप का, वो हमको सॉल्व करना है। तो जो 2 नंबर का फॉल्ट कोड आ रहा है, नंबर 2 सिलेंडर इग्निशन कॉइल सर्किट का, हमको ये सॉल्व करना है। मेन जो हमारा पिकअप का इशू है और वाइब्रेशन का इशू है वो क्लियर करना है। तो 2 नंबर सिलेंडर के ऊपर काम करेंगे सबसे पहले। जो ये 2 नंबर का फॉल्ट है ये क्लियर करेंगे, और फिर उसके बाद अगली वीडियो में आपको एयर फ्यूल रेडियो का जो फॉल्ट कोड है ये भी क्लियर करके बताऊंगा। मेन जो कस्टमर का प्रॉब्लम है वो वाइब्रेशन है इंजन का, और पिकअप ड्रॉप होता है पूरा। चलते चलते पिकअप ही नहीं लेती, गाड़ी बंद पड़ती स्पीड ब्रेकर पे और ट्रैफिक में भी। और AC लगाएंगे तो गाड़ी चलती ही नहीं, पूरी फुल बंद हो जाती है। तो जो नंबर 2 सिलेंडर इग्निशन कॉइल का जो फॉल्ट कोड है, मेन हमको इसके ऊपर काम करना है। तो चेक करते हैं इंजेक्टर का और कॉइल का क्या प्रॉब्लम है। करंट चेक करेंगे सबसे पहले, इसको मैं बंद कर देता हूँ। गाइस, जो हमको प्रॉब्लम मिला है फॉल्ट, मैंने ये यहाँ पे देख सकते हो शॉर्ट था, ये मैंने वापस बाहर निकाला तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का हुआ है। और ये कॉइल है पूरी तरीके से शॉर्ट होकर अंदर जाम हो गया है, सिलेंडर नंबर 2 में पकड़ लिया है पूरा, और ये बाहर भी नहीं निकल रहा है। तो ये फॉल्ट कोड हम लोग को मिला है, जो प्रॉब्लम वाइब्रेशन का। यहाँ पे देख सकते हो सब पूरा पकड़ लिया है इसने, बाहर आता ही नहीं है। बहुत कोशिश किया, बहुत ट्राई किया, लेकिन फॉल्ट हमारा यही है, ये निकल नहीं रहा है। इसको सबसे पहले बाहर निकालेंगे और चेक करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग इसका जो थ्रेड है, थ्रेड के साथ में खोल के बाहर निकालेंगे पूरा। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से प्रोसेस है, पूरा खोल लेते हैं और खोल के देखते हैं बाहर आता है क्या कॉइल, क्योंकि कॉइल शॉर्ट हो गया, पूरा चिपक गया उसके अंदर ही, इसकी वजह से हमारा प्रॉब्लम आ रहा है वो। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से खुलता है। यहाँ पे खोल दिया है, यहाँ पे देख सकते हो
पूरा शॉर्ट हो गया, पूरा चिपक गया है अंदर। इसकी वजह से इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा था गाड़ी में, मिसफायर, वाइब्रेशन। और देख सकते हो क्या पोजीशन है इसकी जलने की। इसके लिए यहाँ से हम लोग सिर्फ घुमा रहे तो घूम रहे हैं, बाहर नहीं आ रहा है। कॉइल पूरा शॉर्ट हो गए है। अभी इसको हम लोग डैमेज करके तोड़ के निकालते हैं और दूसरा कॉइल डाल के देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है क्या। यहाँ पे देख सकते हो मैंने सीएनजी भी पूरा कैंसिल कर दिया है, ओरिजिनल पे वायरिंग कर दिया उसका जो आता है, क्योंकि कभी कभी क्या रहता है सीएनजी की वजह से वैसा प्रॉब्लम आ जाता है। यहाँ पे मैंने सीएनजी का वायरिंग पूरा कैंसिल कर दिया है और प्योर पेट्रोल पे कर दिया इसको। और अभी यहाँ पे देख सकते हो जो प्रॉब्लम मिला सेकंड नंबर इंजेक्टर का, फर्स्ट नंबर ये, सेकंड ये जो हमारा प्रॉब्लम आ रहा था। तो सेकंड में देख सकते हो कितना ज़्यादा प्रॉब्लम है, इतना शॉर्ट होता नहीं है और इसकी वजह से हमारा वायरिंग भी शॉर्ट हो सकता है, फ्यूज बोर्ड हो सकते। और गाड़ी में केस भी हुआ है, मतलब 2-3 बार ऐसा हो चुका है कि फ्यूज उड़ जा रहे थे, लेकिन आज फाइनली गाड़ी पूरी बंद ही हो गई थी। फिर मैंने फ्यूज चेक करके देखा तो मिसिंग थी, तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम मिला है मेरे को। तो अभी इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो हम लोगों ने इसको निकाल दिया डैमेज करके, पूरी तरह के शॉर्ट हो गया था और ये निकाल लिया है, वापस से लगा देंगे। अभी सब फिटिंग करके ले लेता हूँ मैं। टाइट करके ले लेंगे अच्छे से। सो गाइस फाइनली हम लोगों ने यहाँ पे दूसरा कॉइल डाला है, सेकेंड हैंड डाला है अभी इमरजेंसी के लिए, क्योंकि गाड़ी ब्रेक डाउन है। स्टार्ट करके लेके जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हो मैंने दूसरा कॉइल डाला है और इंजन को स्टार्ट करते हैं। मैंने इंजन को स्टार्ट किया और आप लोग देख सकते हो जो हमारा इंजन मिसिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। जो हमारा पहले धड़ धड़ करने का था और वाइब्रेशन भी था। यहाँ पे देख सकते हो इंजन हमारा स्टार्ट है और एसी भी लगा देता हूँ। एसी भी मैंने चालू किया है और वाइब्रेशन हमारा पूरा बंद हो गया है। यहाँ पे देख सकते हो जो प्रॉब्लम था और जो फॉल्ट कोड था सेकंड नंबर का वो भी देखेंगे। लीड फॉल्ट कोड तो क्लियर कर देता हूँ। लीड फॉल्ट कोड, गाड़ी बंद करना पड़ेगा। वापस से रीड करता हूँ, कोई फॉल्ट कोड नहीं है। स्टार्ट करेंगे, बैक, रीड फॉल्ट कोड। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड नहीं है, लेकिन जो एयरफील्ड रेडियो का आ रहा था वो इंजन स्टार्ट होने के बाद, चलाने के बाद आएगा ही वो। तो जो हमारा प्रॉब्लम था मेन वाइब्रेशन का और इंजन मिसिंग का, वो सॉल्व हो गया है। गाइस फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।